So my name is Sunil Shah and I work for university admissions. Okay. So I help students and parents apply to the right universities is what I do. Okay. I've been doing it for 22 years and in 22 years, I have guided more than 25,000 students in applying to universities all over the world, be it in US, Canada, Ireland, Germany, UK, Australia, New Zealand, Singapore, UAE, and India. So when I had an office in Malaysia, or even now when I have an office in Dubai and Qatar and Muscat, I help the people in Dubai, Qatar, and Muscat study in good institutions in India. So people ask me, are you a study abroad consultant? I tell them, no, I'm not a study abroad consultant. I try to help students get into the right university. Okay. So I try to study your background and then I help you get into the right university. Now, that's my introduction. That's what I do. We will have a nice chat because there are not many people. This is the fourth Sunday that I'm holding this webinar. In all the previous webinars, there were more than 100 people. So it was very noisy. Today, there are very less people. So I'm in a way very happy. I would love to go one-on-one. I mean, there are only about 10 people, so I can actually understand you one-on-one and help you with your career. If you can tell me what are you looking at from this webinar, I can help you. You can unmute yourself. So we can start with Deep Patel. Deep, would you like to introduce yourself and let me know what is it that you're looking at? Deep. Dhrumil, would you like to speak? You can speak, you can chat. There are so many options. Dhrumil, would you like to speak? Harman Trivedi, would you like to speak? Hello, sir. Yes. I'm Dhrumil Saraya. Yes. Okay, so we have met before. I mean, I registered to you know Achal Patel, right? Who is right now in the University of Kansas. Acha, mera, my student. Yeah, yeah. He got 100% scholarship. Yes. Achal Patel. Yeah. So he gave me a reference and I have been in your office for, I guess, twice. Okay. So, yeah. So currently I'm doing my bachelor's in Calcutta University in the field of biotechnology. Which university? Calcutta. It is in Changa, near Anand. Okay. Which year? Second year. I'm about to complete my second year. After this lockdown, I'll be completing my second year. And how many years course this is? 3 years, bachelor's. Okay. So now in the final year, Dhrumil, I will sincerely request you to take GRE. Okay. Okay. And apply to some really good universities in US and Canada and also Ireland. Okay. I searched universities in US, but I haven't gone for Canada. Because in US, there are some universities that accept 3 years bachelor. Yes. I'm not sure about Canada, but in US, I found some universities. Dhrumil, if I have helped your friend already and he has recommended you to come to me, so university dhoondna mera kaam hai na bhaiya. आप मेरा काम क्यों करते हो? मैंने बायोटेक्नोलॉजी का काम किया क्या? आज तो लुकिंग यू जस्ट टोल्ड मी दैट इन दिस लॉकडाउन यू कैन यूटिलाइज योर टाइम बाय दिस जस्ट मेक अ लिस्ट ऑफ डोंट वेस्ट योर टाइम ऑन दैट यू कैन यूटिलाइज दैट टाइम बाय टेकिंग अ गुड जीआरई एग्जाम तू जीआरई की पढ़ाई कर मेरे दोस्त ओके ठीक है एंड राइट नाउ इज द बेस्ट टाइम टू स्टडी फॉर जीआरई. So if you want a GRE coaching, you can come to me. Okay. Okay. Baki aap kuch karo mat.
और IELTS का क्या, what about IELTS? IELTS भी करना पड़ेगा, but पहले GRE करना भाई. Scholarship चाहिए कि नहीं चाहिए? Yeah, for sure, it is mandatory. Mandatory. तो फिर GRE पढ़ना पड़ेगा ना दोस्त. Okay. तो पहले GRE की पढ़ाई चालू करो. अच्छा. ठीक है. मतलब अभी ये जो अभी लॉकडाउन का जो सिचुएशन है, वो US में जो सिचुएशन है अभी, तो I'm not sure about that. अपने को एक साल के बाद जाना है, तू बायोलॉजी का स्टूडेंट है, एक साल के बाद तो वैक्सीन भी आ जाएगा ध्रुमिल. Within few months, I guess. तो फिर क्यों बड़बड़ करता है फुकट, मेरे को बाकी लोगों के साथ बात करने देना. Okay, sir. बराबर है. Yeah. So, right now my advice to you in your interest is to do your GRE, my friend. Okay. तो प्लीज आप वो जेनिफर मैडम को कांटेक्ट करो. हमारी जीआरई के जो ट्रेनर है प्रभव सर, वो बड़ौदा से ही है, वो पूरे दुनिया के बच्चों को जीआरई पढ़ा रहे हैं. आप समझे मेरी बात को? Yes. अभी फिलहाल हमारे लॉकडाउन में क्लासेस जो चल रहे हैं, दुबई के, मस्कत के, साउथ अफ्रीका के सारे बच्चों को जो जीआरई पढ़ा रहे हैं, वो सर बड़ौदा से है, प्रभव सर. Okay. समझा बात? तो जेनिफर मैडम को कांटेक्ट करो और जीआरई का पढ़ाई करो. ओके सर. दीप पटेल, वुड यू लाइक टू स्पीक? हरमन त्रिवेदी, वुड यू लाइक टू स्पीक? केतन करमरकर, वुड यू लाइक टू स्पीक? मिताली भिंगार, ओके, केतन करमरकर इज स्पीकिंग. थैंक यू केतन, बोलो. हेलो. बोला केतन. Voila. Good evening, first of all. Thank you, sir. My daughter will appear for 12th exam in next year, that is upcoming March. Okay. I have two questions. First question is whether there are any possibilities that she can go for graduation right after 12th abroad, especially in US or Germany. Secondly, what is the better way you suggest, that to go after graduation in India through GRE or to go after 12th itself? I mean, I will highly prefer your advice. Amazing question. Very nicely put. Rahata kuthe sir tumhi? Me Punyat Sahakar Nagar la rahato. Achha. To Ketan sahib, atishay specific prashna vicharla hai, and me atishay specific uttar deto. तुमच्या मुलीला बारावी नंतर काय करायचंय त्याबद्दल काही क्लॅरिटी आहे का? तिला बारावी नंतर कुठलं इंजिनिअरिंग करायचं हे तरी अजून तिचं क्लिअर नाही झालंय, पण इंजिनिअरिंग करायचं, इंजिनिअरिंग करायचं हे नक्की. दहावीला किती मार्क आहेत? दहावीला तिला सीबीएसई ला 88% होते. ओके, आता मी सांगतो ते नीट ऐका प्लीज. ओके, मी सेमिनारच्या सुरुवातीलाच म्हणलं, लोक मला विचारतात तुम्ही स्टडी अब्रॉड कन्सल्टंट आहात का, मी म्हणतो नाही. मी चांगल्या कॉलेजमध्येच मुलांनी शिकावं असा कन्सल्टंट आहे. राईट. सो तुमच्या मुलीने बारावी नंतर भारतात शिकावं का परदेशात जावं, याचं उत्तर केवळ आणि केवळ एकाच गोष्टीवर डिपेंडंट आहे, आणि ते म्हणजे तिला भारतात कुठल्या कॉलेजमध्ये ऍडमिशन मिळते. ठीक आहे, बरोबर. जर तिला सीओईपी ला ऍडमिशन मिळाली, परदेशात जायची गरज नाही. जर तिला बिट्स पिलानीला ऍडमिशन मिळाली, परदेशात जायची गरज नाही. पण जर तिला सिंहगड मिळालं किंवा पीआयसीटी मिळालं किंवा डीवाय पाटील मिळालं किंवा भारती विद्यापीठ मिळालं, कळलं? आलं लक्षात. तर कृपा करून तिची 4 वर्ष इथे वाया नका घालवू, आपण तिला परदेशात पाठवू शकतो. बरोबर. सबसे थोडा हिंदी भी यूज करता हूँ, थोडा इंग्लिश भी, थोडा मराठी. चलेगा, चलेगा. सबसे ज्यादा लोगों को डर लगता है, हर पेरेंट को चाहिए कि उसका बच्चा अच्छे कॉलेज में पढ़े, लेकिन फिर डरते इसके लिए है, दो चीज के लिए, एक तो खर्चा बहुत होगा और दूसरा बच्चा इतना लंबा जाएगा तो वो कैसे रहेगा. तो 22 साल से मैं आपके बच्चों को गाइड कर रहा हूं. अभी जो मैंने लड़के से बात किया गुजरात के, क्या ध्रुमिल से, उसका जो दोस्त है जिसके थ्रू ध्रुमिल मेरे पास आया है, अचल पटेल, तो वो जब यूएस गया वो 100% स्कॉलरशिप के साथ एरोस्पेस इंजीनियरिंग पढ़ने को गया. ग्रेट. सो मेरा रिक्वेस्ट होगा आपसे कि
कि आप उसके 12th स्टैंडर्ड में सैट की एग्जाम दे के रखो, ओके, अमेरिका में अप्लाई करके स्कॉलरशिप हथिया लो, तिची 12वी ची परीक्षा सुरू व्हायच्या अगोदर तिच्या अमेरिकेतला ऍडमिशन आणि स्कॉलरशिप मी तुमच्या घरी पोहोचवायला तयार आहे, त्याच्यानंतर तुम्ही 12वीची परीक्षा द्या, सीओईपी मध्ये ऍडमिशन मिळाली मिळते का बघा, सीओईपी ची ऍडमिशन मिळाली तर मला पेढे द्या आणि मला दिलेली फी आणि अमेरिकेला जो काही खर्च केला होता अप्लाय करायचा तो खर्च वाया गेला असा समजा, पण सीओईपी ला ऍडमिशन मिळाल्याचा आनंद करूया नक्कीच, पण जर सीओईपी ला ऍडमिशन नाही मिळाली तर माझे आभार माना, कारण आयडिया मी दिलेली आहे आणि चांगल्या स्कॉलरशिपनी तिला अमेरिकेला पाठवा। आता तिची आई खूप काळजी करेल की मी माझ्या मुलीला इतक्या लांब कसं पाठवू, तर पुण्यातल्या ज्या शेकडो मुलींना मी इंजिनिअरिंग करण्यासाठी पाठवलेला आहे त्या मुलींच्या आया केव्हाही तुमच्या बरोबर बोलायला तयार असतील, त्यांना हे कसं वाटलं, त्यांना त्यांच्या मुलीमध्ये काय फरक जाणवले, त्यांना ह्याचा आनंद आहे की दुःख आहे, राईट। सो मी पूर्ण जबाबदारीने हे काम करायला तयार आहे। माझं डेक्कनला, माझे पुण्याला 4 ऑफिस आहेत, सो डेक्कन ऑफिसमध्ये जतीन सर आहेत, पण तुम्ही मला भेटावं तुमच्या मुलीला घेऊन, नक्की, आणि 1-to-1 अपॉइंटमेंट मध्ये मी पुन्हा एकदा सगळं समजावून सांगायला तयार आहे, बरोबर, आणि मग सॅटच्या क्लासला ऍडमिशन घ्यायची की नाही ते तुम्ही ठरवावं। मेरी जो 11वी 12वी के बच्चों को गाईड करने की फीस है वो है 70,000 प्लस टॅक्सेस, ओके, लेकिन ये फी मैं किसी से भी नहीं लेता हूं, मैं वो 70,000 में से पहले सिर्फ 1,000 लेता हूं, ओके, और वो 1,000 में मैं आपके साथ इंडिविजुअली बात करके, राइट, आपको एक करियर प्लान बना के देता हूं, ओके, अब उसके लिए भी 1,000 रुपीज इसके लिए लेता हूं, क्योंकि वो नहीं लूंगा तो सभी लोग 1-to-1 मीटिंग मांगेंगे तो मेरे पास उतना टाइम नहीं है, सही बात है, राइट, तो वो 1,000 रुपीज दे के आप मेरे साथ 1-to-1 मीटिंग करें, मैं आपकी बेटी के साथ, आपकी मैडम उसकी मम्मी के साथ और आपके साथ बैठ के आई विल मेक अ करियर प्लान डिजाइन, अगर आपको वो डिजाइन पसंद आ गया तो आप बाकी 69,000 भरे, अगर आपको वो डिजाइन पसंद नहीं आया तो आप उसको यहाँ पढ़ाए, इज दैट अ गुड प्लान सर? फेयर इनफ, फेयर इनफ, राइट। Right. Thank you, sir. Thank you. Wonderful. It was really nice meeting nice you. Nice talking to you, sir. And a wonderfully asked question. Really appreciate it. अब हम बात करेंगे, साक्षी सैयद ने already पूछा है. Thank you. साक्षी, I will come to you now. What exams are required for MS in the field of computer and IT? अगर आपको computer और IT में MS करना है तो आपको TOEFL या IELTS तो देनी ही पड़ेगी, कंपलसरी। उसके बाद अगर आपको US या कनाडा में करना है तो GRE भी देनी पड़ेगी। अब आप बोलोगे फिर मैं GRE नहीं दूंगी, मैं US कनाडा में नहीं जाऊंगी, तो US और कनाडा में स्कॉलरशिप मिलते हैं, बाकी जगह पे स्कॉलरशिप नहीं मिलते हैं। तो डिपेंडिंग अपॉन वेयर यू वॉन्ट टू स्टडी यू टेक GRE एंड TOEFL, but if you go to Ireland, UK, Australia, New Zealand, those kind of countries, you can take only TOEFL or IELTS. So I think I answered your question, Sakshi. Now I will ask about Mitali Bhingarkar. Do you want to ask something? Yeah, I am father of Mitali Bhingarkar. Yes. And she just appeared for 10th exam right now. And she is interested in doing career either in fine art or as architecture. Okay, and basically we have a couple of questions, like I mean the first question is whether we should wait till graduation, and I mean what's a good way, because we understand that there are very few institute which really gives a good designing career in India. And the other thing is, I mean, tentatively, how much cost it will be for entire graduation? Okay, okay. Bhingarkar sahab, tumse koni Dubai la ahet ka? Maje ek Bhingarkar manun Dubai la mitre. Ho, Jayant Bhingarkar. Ho. Ho, te maje kaka ahet. I see.
त्यांच्या मुलाचं काम मी केलं होतं. व्हेरी नाईस फॅमिली. त्यांचे वडील काही दिवसांपूर्वी वारले ना. कुठे राहता भिंगारकर साहेब? मी कोथरूड मध्ये राहतो आणि आम्ही ऍक्च्युली युएस मध्ये होतो. नाईन्थ पर्यंत ती एट मी युएस मध्ये केलं, मग आम्ही इंडियाला परत आलो. त्यामुळे तिला थोडस तिथलंही माहिती आहे म्हणजे आम्ही पण तिथं आता होतो. पण H1 इज बिकमिंग डिफिकल्टी. सो त्यामुळे भिंगारकर साहेब, पुन्हा एकदा मी जसं करमरकर सरांना सांगितलं, तुमच्या मनामधला हा प्रश्नच थोडासा चुकीचा आहे. तुम्ही प्रश्न कसा विचारता, ग्रॅज्युएशन भारतात करावं की परदेशात करावं? उत्तर आहे, ग्रॅज्युएशन चांगल्या कॉलेजमधनं करावं. सॉरी, मी म्यूट करायला विसरलो. सो ग्रॅज्युएशन चांगल्या कॉलेजमधून करावं, आणि जर ते चांगलं कॉलेज इंडियाला मिळालं तर इंडियामधनं, चांगलं नाही मिळालं इंडियाला तर अमेरिकेत ना. हा सिंपल गणित आहे. आता आपल्याला आजच्या तारखेला माहिती आहे का की आपल्याला इंडियाला चांगलं मिळणार आहे का अमेरिकेला मिळणार आहे? आपल्याला माहित नाही. मग आपण दोन्ही ठिकाणी अप्लाय करायचं. हमको दोनों जगह पे अप्लाय करना चाहिए. तो अगर आप कोथरूड में रहते हैं तो आपको भी पता है कि जेजे स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर, जेजे स्कूल ऑफ आर्ट बेहतरीन इंस्टीट्यूशन है. NID इन अहमदाबाद बेहतरीन इंस्टीट्यूशन है. तो हम आपकी बच्ची को इंडिया में NID या JJ स्कूल के लिए तैयार करेंगे, और अगर मिल गया तो इंडिया में पढ़ेंगे, लेकिन अगर नहीं मिला तो SAT देके अमेरिका में पढ़ेंगे. हे दोन्ही जर तुम्ही एका वेळी नाही केलं तर तुम्ही खूप मोठा धोका पत्करताय असं नाही वाटत का तुम्हाला? हां, म्हणून आम्हाला तुम्ही हा धोका पत्करू नये. आणि 11वी 12वी मध्ये असताना दोन्हीवर काम करा, दोन्ही. सो करमरकर सर, यू शुड वर्क फॉर COEP अँड अमेरिका. भिंगारकर सर, यू शुड वर्क फॉर JJ स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर अँड अमेरिका. अँड वेन द रिझल्ट कम आउट, दॅट टाइम वी विल सिट टुगेदर अँड डिसाइड की आपल्याला हे चांगलं का ते चांगलं. आता with this advice there are two problems that the parents have. We like this plan sir, but will America be too expensive? My guarantee to you of getting you very good scholarships, none of my students, Karmarkar sahib and Bhingarkar sahib, need aika, none of my students spend anything more than $15,000 per year in the US. And a maximum of my students spend less than $10,000 per year. आणि मी पुण्यातली हजारो विद्यार्थ्यांची नावं तुम्हाला देऊ शकतो ज्यांना मी इतक्या कमी बजेटमध्ये त्यांचं एज्युकेशन पूर्ण केलेलं आहे. सो पैशाची भीती गेली. आता मुलं एकटी एवढ्या लांब कशी राहतील? तर आय विल इंट्रोड्यूस यू टू हंड्रेड्स ऑफ माय स्टुडंट्स अँड देअर पेरेंट्स हू आर लिव्हिंग देअर. इफ देअर चिल्ड्रन कॅन लिव्ह, युअर चिल्ड्रन कॅन लिव्ह. सो माय सिन्सिअर रिक्वेस्ट टू पीपल हूज चिल्ड्रन आर स्टडिंग इन 11th अँड 12th, यू आर टेकिंग अ व्हेरी बिग रिस्क इफ यू आर नॉट अप्लाइंग टू मल्टिपल कंट्रीज. माय सजेशन इज टू अप्लाय टू मल्टिपल कंट्रीज. So I hope I answered your question. So now we will go to Amit Nagvekaranna. Kai prashna ahe ka? Kiwa Joy Monterio, would you like to ask something? Harman Trivedi, would you? Or you can raise your hand. Huh? There is a button on your screen that you can raise your hand and then I can ask you. But right now, any one of these three want to ask a question? Amit Nagvekar, Harman Trivedi. Monica Desai wants to ask a question. Yes, ma'am. I can hear you. Am I audible, sir? Very clearly. Okay. Good afternoon, sir. Good afternoon. I have actually completed my BAMS. Okay. I'm a doctor. Achha, BAMS. So, like what is it? Yes, okay. BAMS. Okay. So, what are the options if I want to abroad? What are the options I can go? Yes. The one I know is MPH. Yes.
So I can give you all the options in the area of non-clinical fields. So I can get I can get you MPH, I can get you health administration, hospital administration, and I can give you, you know, some biological programs like virology, molecular biology, those kind of programs. Okay. So you definitely you cannot. About the expenses? Expenses, again, there are very good scholarships available for these. So if you take a GRE, and you get a good score, you will get a very good scholarship. Where do you stay, Monica, ma'am? Navi Mumbai. So, my office in Navi Mumbai. I have actually visited the branch in Vashi. Lovely. I have visited there. Yes. So, if you want to discuss with me how to make a proper plan, then you can have a one-to-one appointment with me. Okay. You can ask Naveen sir from Vashi office to set up this meeting between you and me. I will make that plan for you. And if you implement that plan, I will take the responsibility of your career. Okay. The fees for 11th and 12th. I have met Naveen sir also. Yeah, so very good. So then you can think whether you want to start or you want to. Your voice is breaking, sir. I don't know today. Your voice is breaking. Yes. I think today there is some problem. Hello? Yeah. Can you hear me? Can you hear me? Yeah, we can hear you. Okay, great. So, you can definitely meet them. Madam. Amit Nagwekar wants to ask a question, so I will unmute you. Yes, Amit. And then I will come to Joy. Amit, yeah, I can hear you. Okay. So, good afternoon, sir. My name is Amit and my son is in 12th standard currently. He is gone to 12th. So, basically, he was preparing for SAT. He was studying on his own. And he has given, you know, attempt in December also. The scores are not so great. I mean, 1200 he got. And then after that, he has given attempt in March also. So, in that second attempt, he got around 1240. Okay. So what are our chances to get, admission in a good university and what maximum scholarship we can get? Okay. The score is 1240. Now, I will first start with some basic rules of life. Preparing SAT on your own or trying to do this process on your own is not a very good idea for your own betterment. Ladies and gentlemen, boys and girls, please, aikun ghya ani please mala sangu dya. He paha, apan trainer cha shivai swimming shiku shakto ka? Nakki shiku shakto. Okay, roz swimming pool madhe jaun hat pay marle, tar in 10 days, 12 days, sometime you will start to swim and you will learn to swim. Can you learn to ride a bicycle without a trainer? Definitely you can learn to ride a bicycle without trainer. Ek do bar giroge, but once you will get a balance, you will learn to ride a bicycle. And then you will feel the confidence of, I did it on my own, right? Now, Amit Nagwekar's son has done it on his own, which is a good thing. But my question to you, ladies and gentlemen, is can you be a swimming champion on your own without a trainer? Can you win a state level cycling competition without a trainer? So, bhaiya, SAT ki exam, ye koi guitar ka class nahi hai, ki jo khud se seekh liya, aa gaya, aur uska humne happiness kar liya. Theek hai? Ek last example deta hu, and I'm not criticizing Amit sir. This is entirely for the benefit of your children. Ek last example deta hu. Ghar pe exercise karke body achha banega kya? Definitely banega. Jo exercise karega uska body achha banega.
लेकिन अगर आपको फिल्म्स में करियर करना है तो आप घर पे एक्सरसाइज करोगे क्या? आपको उसके लिए जिम में जाके ही बॉडी बनानी पड़ेगी, क्योंकि रिजल्ट फास्टर मिलेंगे और अच्छे मिलेंगे। लोगों को लगता है ये बोल के मैं अपना बिजनेस का मार्केटिंग कर रहा हूं, दोस्त लोग मैं नहीं कर रहा हूं, मैं तुम लोग को सिर्फ लाइफ में इम्पोर्टेंट क्या है और नॉन इम्पोर्टेंट क्या है उसका फर्क समझा रहा हूं। अमित सर 12 से 40 लाख पर स्कॉलरशिप चांगल्या मिळू शकतील, पण पुन्हा एकदा ऍप्लिकेशन स्वतःहून करू नका, मला करू द्या। हा झाला पहिलं। ऍज अन इन्स्टिट्यूशन इन माय इन्स्टिट्यूट यू विल फाइंड स्टूडंट्स फ्रॉम 900 का स्कोर टिल 1560 का स्कोर, और मैं सबके साथ उतना ही अच्छा काम करता हूं, तो 1240 के साथ तो मैं कर ही सकता हूं। लेकिन क्या ही कैन गेट बेटर देन 1240? सो कैन आई हैव एन इंटरव्यू विथ योर सन, अंडरस्टैंड व्हाट ही हैज डन? क्योंकि 1240 पे मैं उसको जो स्कॉलरशिप और जो यूनिवर्सिटी दे सकता हूं, 1400 के लिए मैं उसको अलग यूनिवर्सिटी और अलग स्कॉलरशिप दे सकता हूं। तो वंस अगेन माय आंसर टू योर क्वेश्चन इज यस, 1240 के ऊपर भी वी कैन गेट अ स्कॉलरशिप, बट आई हैव टू फर्स्ट असेस if your son can get higher than 1240, mainly because he has taken it without any training. I hope I have answered your question, sir. I mean, sir. Right? And I was audible. Joy. Yeah, thank you, sir. Yeah. Joy says, sir, my son is in 10th right now, and how can we get him started for SAT preparation? And you said $15,000 inclusive of everything or only tuition fees? Inclusive of everything, Joy. It is inclusive of everything. And if your son is in the 10th standard right now, no need to start the SAT preparation. The best time to come to me is in 11th standard. If you have missed the bus of 11th standard, you can come to me for 12th standard. But 10th mein mere paas aane ki zarurat nahi hai. Joy, are you satisfied with the answer? You can raise your hand if you are satisfied, or you can just tell me, or you can chat with me. Harman Trivedi ka question hai, my son already gave his SAT in May 19 and score is 1100. Now he is preparing for JEE based on his SAT score. How much scholarship he can have? I just now answered this question, Harman, at 1100, I can get him the scholarship. But if he gives slightly better score than this, I will be more happy. Where do you stay, Harman bhai? So, for Harman and for iske pehle kaun the, main aapko batata hu. Iske pehle Amit Nagvekar. Harman and Amit Nagvekar, 1100 aur 1240 ke score pe, we can start the applications in the month of October. But वैसे भी अक्टूबर के पहले अप्लाई नहीं करना है, तो एक बार मैं आपके बच्चों को SAT ट्रेन करके सितंबर में दिला दूं, तो कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए। मैं अगर खाली एप्लीकेशन के लिए आपको मदद करूं, तो मेरी फीस है 55,000 प्लस टैक्सेस, और मैं एप्लीकेशन के साथ SAT में भी आपको मदद करूं, तो मेरी फीस है 70,000 प्लस टैक्सेस। तो 15,000 रुपया ज्यादा देके अगर मैं SAT एक और बार पढ़ाने को तैयार हूं, तो मेरे हिसाब से मुझे पढ़ाने देना चाहिए, ताकि मैं आपको और बेहतर यूनिवर्सिटी या और बेहतर स्कॉलरशिप दे सकूं। हरमन भाई, इफ यू आर इन वडोदरा, थिंक वेदर यू वांट टू मीट मी वन ऑन वन, एंड देन आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन टू यू एंड आंसर योर क्वेश्चंस। वेदांत गलगलीकर हैज अ क्वेश्चन, I am Vedant's mom speaking. He wants to pursue medicine in Canada. He is in 12th right now. His two previous SAT scores are 1060 and 1070. He wanted to give SAT exam this year in May, but he got cancelled. Please guide. Canada mein medical nahi kar sakte hai international students. Canada does not allow international students to study medicine. So agar usko medicine karna hai, to US jana padega. स्कोर थोड़ा इंप्रूव करना पड़ेगा वेदांत, ओके? या वेदांत की मम्मी, कहाँ रहते हो आप मुझे नहीं मालूम, बट मुझे एक बार आप 1-to-1 मिले, मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा।
और माय सन इज ऑलरेडी मेंबर ऑफ सैट वडोदरा, अरे फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है सर, फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है त्रिवेदी साहब, देन आई एम 100% विथ यू, आई एम 100% विथ यू. So Vedant Galgalikar, if you are in Vadodara, try to meet me one on one and then decide whether you want to work with me. Harman Bhai, if you have taken an admission in Vadodara, I am 100% with you and I will be working with you on the application process and nothing will go wrong for sure. So that is the thing. Anybody else has any questions? Sir, one more question. This is Amit. Yes. So the thing is now, because of this COVID, the admission process will be delayed, right? Yes. So now we have one more attempt, which will be in, I believe, in August. One attempt, SAT attempt in August, and one is in September. Yeah. Right? So if we give that attempt, so you know, and if of course if the scores are better, okay, when we should start the admission process? This is first question. Before you answer, okay. My second question is when we should ready with, you know, all our whatever cash or whatever payments we need to make. So when we should be ready in the month of Jan 2021, January, April, May, when? Okay. The applications happen from October to December period. Applications happen to you, happen with me from October to December period. Okay. ये हो गया एक. यूनिवर्सिटी का पैसा आपको अगस्त में भरना है दोस्त. दोस्त यूनिवर्सिटीज डोंट नीड, हाँ एक $30 या $40 की एप्लीकेशन फी लेंगे वो लोग दिसंबर में, बट जो मेन यूनिवर्सिटी की फीस है, जो 5,000-7,000 जो भी आपको स्कॉलरशिप के बाद भरनी है, वो आपको एक ही सेमेस्टर की भरनी है. मतलब पूरी 5,000 भी नहीं भरनी है, 5,000 का आधा ही भरना है, और वो भी वहां जाके क्लास शुरू होने के 2 दिन बाद भी भर सकते हैं. सो वेरी गुड सिस्टम एंड आई विल गाइड यू थ्रू दैट सिस्टम. और सितंबर में सैट दिलाओ अमित उसको. या देखो भाई लोग, तुम लोग को अगर ऐसा लगता है कि मैं मेरे स्टूडेंट बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं, तो मैं क्या बोलू आपको, मेरे 24 या 25 ऑफिसेस है 6 देशों में, 50 साल की उम्र हो गई है, 22 साल से आपके बच्चों का काम कर रहा हूं, जिंदगी में बहुत खुश हूं, खुश हूं, जैन आदमी हूं, दाल चावल खाता हूं, ट्विंकल मेरे को जानती है, ना मेरे पास कोई मर्सिडीज है, ना मेरे पास कोई फैंसी लाइफस्टाइल है, बट मुझे बच्चों का काम करने को बहुत अच्छा लगता है और उनके लाइफ को पॉजिटिव वे में इन्फ्लुएंस करने को बहुत अच्छा लगता है. मैं खुद ये कोशिश करता हूं कि लोगों को बताऊं कि आई एम नॉट बिहाइंड मनी. ओके, फॉर एग्जाम्पल, मैंने किसी को भी ये नहीं बोला कल के कल 70,000 रुपए भरो. मैं बोला वापस एक बार, अभी आज आप वेबिनार के लिए आए, मैं ईमानदारी से आपके साथ टाइम स्पेंड कर रहा हूं, उसके बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो आप सिर्फ 1,000 रुपए भरो और अगली स्टेप लो, उसके बाद अगर अच्छा लगता है तो 70,000 दो और आगे 69,000 दो, क्योंकि वो 1,000 एडजस्ट हो जाएंगे और आगे की स्टेप लो. मेरी कोशिश ये है कि मेरे 22 साल के एक्सपीरियंस की वजह से मैं आपको कुछ डेंजर्स के साथ आगाह करा सकता हूं. जैसे भिंगारकर साहब आराम से बोलते हैं मेरी बेटी को क्या करना है, फाइन आर्ट्स या आर्किटेक्चर. अब वो पहली बार कर रहे हैं उनके बेटी का काम, मैं 22 साल से ये लोगों को देख रहा हूं, तो ये 2 साल इसी ख्वाहिश में रहेंगे कि नहीं मेरी बच्ची को जेजे स्कूल ऑफ आर्ट्स में मिल जाएगा, और जब नहीं मिलेगा तो यही भिंगारकर साहब की बेटी मुझे डीवाई पाटिल में जाती हुई दिखेगी, फिर मुझे बहुत दुख होगा. गलगलीकर, इफ यू आर ऑलरेडी रजिस्टर्ड इन वडोदरा, देन यू कैन ऑलवेज हैव अ मीटिंग विथ मी. आपको खाली जेनिफर मैडम को बोलना है सुनील सर के साथ वन ऑन वन मीटिंग फिक्स करके दो. Rajesh Panda sir, anybody wants to sit with meet me one on one. जो चैनल से आपको ये लिंक मिली है, जो ईमेल से या व्हाट्सएप से आपको ये सेमिनार के बारे में मिला है, उसी जगह पे कॉन्टेक्ट करके बोलो कि हमको सुनील सर को मिलना, ठीक है?
तो वो आपकी मीटिंग मेरे साथ करा के देंगे. Does any board matters for admissions abroad? Joy, I send students from every single board. मुझे गुजरात स्टेट बहुत अच्छा लगता है. गुजरात स्टेट मेरे कितने बच्चे हैं गुजरात के आज की मीटिंग में मेरे को नहीं मालूम, बट गुजरात स्टेट का ऐसा है कि वहां के ज्यादातर बच्चे लोकल बोर्ड में पढ़ते हैं, गुजरात स्टेट बोर्ड में, राइट. ये महाराष्ट्र में नया चालू हो गया है कि सीबीएसई ना आईजीसीएसई ना आईबी और ये वो, कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, हर बच्चे को उतने ही अच्छे अपॉर्चुनिटीज मिलते हैं. मेरे गुजरात में 5 ऑफिसेस है, मेरे पुणे में 4 ऑफिसेस है, मेरे बॉम्बे में 6 ऑफिसेस है, और मैंने हर एक बोर्ड के बच्चों का काम किया है. आई होप इट वॉज इंफॉर्मेटिव. माधवी जिंदल, डू यू हैव एनी क्वेश्चंस? यस यस मैम. My son, he's in first year BCom. Okay. So, and he took some wrong decisions like pursuing CA. Now he's not interested. And I'm left nowhere, like even I'm not able to guide him. So I want your... मैं बॉम्बे रहती हूँ. जी. नवी मुंबई वाशी. Right. तो कोई भी problem नहीं है. मैं खुद CA हूँ. और मेरे फैमिली में 6 चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं. 6 माधवी मैडम, मेरे डैडी, मैं, मेरी बड़ी बहन, मेरा छोटा भाई, मेरी बीवी और मेरी बड़ी बहन की बड़ी बेटी, ऐसे 6 चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं. लेकिन मैंने अपने दोनों बच्चों को सीए बनने नहीं दिया. मैंने दोनों बच्चों को 12th के बाद अब्रॉड भेजा अच्छी बेहतरीन यूनिवर्सिटीज में. और मेरी बेटी तो ग्रेजुएट भी हो गई 4 दिन पहले, और मेरे बेटे ने 1 साल कंप्लीट किया. तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप और मैं और आपका बेटा, हम तीनों मिलके एक कागज के ऊपर एक टाइमलाइन बनाएंगे कि हम ये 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 चीजें करेंगे तो उसका करियर अच्छा बनेगा. प्रेजेंटली ही इज 19, लाइक ही विल बी 20 इन जैन, राइट. सो is he, has he missed on time, like? No. We can send him after graduation. Okay. Or we can send him as a transfer student. Dono ho sakta hai. Okay. So, just now it is a condition of lockdown. So, there is lockdown mein hum sabse zyada kaam kar rahe hain, Madhuri ma'am. Sorry? Yehi time hai jisme ye sare kaam ho sakte hain, shanti se baith ke. Samjha? Haan. To, मैं सभी के साथ प्लानिंग की बात कर रहा हूँ. अगस्त तक सर. हेलो. हाँ जी. योर वॉइस इज क्रैकिंग सर. आई एम नॉट एबल टू हियर. दिस इज द फर्स्ट डे इन द एंटायर लॉकडाउन कि मेरा आज इंटरनेट बहुत खराब चल रहा है. हाँ, आज बहुत हवा चल रही है इसलिए खराब चल रहा है सर. तो वो हिसाब से आप देखिए. Try and meet me. मैंने, I did not hear you. What you said कि कब मिल सकते हैं हम लोग? आप कभी भी मिल सकते हैं. मैं रोज मिलता हूँ. मैं रोज 5-6 parents को मिलता हूँ. अच्छा, नहीं मैं अभी क्या है राजस्थान में अटकी हुई हूँ. हाँ. Lockdown में I lost my mom actually. Oh. So I'm stuck here in Rajasthan. So presently I cannot come. I stay in Mumbai as. अरे yes. मेरे पास मेरे को मिलने के लिए online. हाँ. आना पड़ता है. Zoom पे मिलता हूँ मैं लोगों. अच्छा, ओके. और अभी okay. मैं दुबई में हूँ. मैं भी मुंबई में नहीं हूँ. मैं भी दुबई आया था ऑफिस के काम से और अटक गया यहाँ पे. ओके ओके ओके. तो यू कैन फिक्स अप योर अपॉइंटमेंट विद मी. अभी ये सेमिनार का आपको किसी ने व्हाट्सएप किया होगा? हाँ, मैं फैक्ट पे तो रजिस्टर्ड हूँ आपके. हाँ. इसलिए वो फैक्ट से ही आया था. तो उसी व्हाट्सएप पे आप बोल दो कि मुझे सुनील सर की अपॉइंटमेंट लेके दो. वो लोग कर देंगे. चलेगा. ओके सर. आई विल गेट बैक टू यू एज सून एज पॉसिबल. थैंक यू. ओके. हैव आई मिस्ड आउट ऑन एनीवन? एनीबॉडी वांट्स टू आस्क एनी क्वेश्चन? साई पटेल, समीक्षा निमजे. ओके समीक्षा, हियर यू गो. Unmute. Hello. Yes, Samisha. Good evening, sir. Good evening. Very good evening, bache.
I have already done with my engineering, and recently I am doing job in Marsh and McLennan in Pune itself, in Irvada. And now I was just I'm a software engineer there and doing work in IT. So I just want to pursue my MS from America and Canada, like UK. So the thing is, I have I'll be starting the GRE preparation right now. Like, I'm in the starting phase of that. So I just want to know what all the advantages I'll be getting after I have experience of 1 or 1.5 years in India. What advantage I'll be getting in US or either after pursuing my MS for placements after that. The universities in America give a lot of advantage to people with work experience. Okay. UK or Canada mein aapko uska itna bada advantage nahi milega. Okay. And Samiksha madam, Samiksha hi baat kar rahe ho na? Haan, Samiksha madam. Haan, yes. Kuch bhi karo, lekin GRE ki taiyari akele mat karo. Mere paas nahi aana hai, mat aao. Lekin koi dhang ka trainer pakad ke, usse dhang se padh ke, फिर जीआरई दो. जीआरई का क्लास और मेहंदी का क्लास अलग होता है. मेहंदी हॉबी है, थोड़ी खराब भी हो गई तो 10 दिन में उतर जाती है. जीआरई का स्कोर खराब आ गया तो पूरा लाइफ काटता है वो. राइट सर, व्हाट हैपन एक्चुअली विद मी दैट आई विल बी मींस मैं जीआरई क्या कहते हैं जंबोरी और one more classes there in Pune. तो वहाँ पे मैं गई थी. So they'll be starting the classes from 19th of April. So lockdown के वजह से सब गड़बड़ हो गया सर. समीक्षा. इसलिए. मैं समीक्षा. पुणे में मैं बच्चों को 2001 से GRE पढ़ा रहा हूँ. जितने पुणे के बच्चों को GRE मैंने पढ़ाई है, उतनी ये दोनों companies ने मिलकर भी नहीं पढ़ाई है. और मैं हमेशा GRE रात को 9:30 से 10:30 ऑनलाइन पढ़ाता हूँ और मेरी फीस भी उन कंपनी से कम है. आप मेरे पास आओगे तो मैं आपको अच्छे से पढ़ाऊंगा बच्चे. ओके सर, ये पहली बार ही मैं फैक्ट पे आई और फेसबुक पे ऐड देखा. सो फर्स्ट टाइम आई वाज लाइक नहीं करना चाहिए. अप्रिशिएट. जॉय सर ने मुझे एक प्राइवेटली मैसेज भेजा है. सर थैंक यू फॉर टेकिंग टाइम एंड पेशेंटली आंसरिंग अवर क्वेरीज, अप्रिशिएटेड. जॉय सर थैंक यू वेरी मच फॉर अप्रिशिएटिंग मी. आपका अप्रिसिएशन मुझे बहुत मोटिवेट करता है और मुझे बगैर थके काम करने की प्रेरणा देता है. सो समीक्षा, आई वुड लव टू ट्रेन यू ऑन अ GRE. ओके. आप एक बार मेरा GRE का ऑनलाइन क्लास अटेंड करेंगे तो आप खुद बोलोगे कि मैंने इतने अच्छे ट्रेनर देखे नहीं है. मैं अपनी बीन नहीं बजा रहा हूँ. आपको इस सेमिनार का कंफर्मेशन व्हाट्सएप पे मिला है क्या? नहीं सर, मुझे फेसबुक पे दिखा था. सर रजिस्टर्ड मायसेल्फ. रजिस्टर्ड, तो फिर वो रजिस्ट्रेशन का उन्होंने क्या आपको ईमेल किया? हाँ यस, ईमेल आए थे दो. हाँ, तो वो उन्हीं मेल को रिप्लाई करो और उसमें लिखो सुनील सर ने मुझे आपके GRE के 2 क्लासेस अटेंड करने को बोला है फ्री में. ओके. ठीक है. यस. आप प्लीज वो 2 क्लासेस अटेंड करो. इतने अच्छे ट्रेनर आपको पुणे में नहीं मिलेंगे मेरी माँ. ओके. और वो भी आप घर पे बैठ के पढ़ाई कर सकते हो तो आपके क्लासेस बंक नहीं होंगे. क्या होगा समीक्षा, आप बहुत ताव में आके कहीं जाके पैसे भरोगे. उनके क्लासेस शाम को 6:30 से 8:30 रहेंगे. आप ऑफिस में काम में अटक जाओगे फिर वो आपके क्लासेस मिस हो जाएंगे. अच्छा, आजकल पुणे में कोई भी चीज में जाना है तो 100-200 रुपए तो रिक्शा में ऐसे ही लग जाते हैं आने जाने का पकड़ के. बराबर है. राइट. अभी आप 60 क्लासेस भी करोगे तो आपको 12,000 रुपए तो खाली रिक्शा में गए ना मैडम. और उसमें भी आपने इतने सारे क्लासेस बंक कर दिए तो वो नुकसान अलग और जो टाइम गया वो अलग. मैं रात को 9:30 से 10:30 ऑनलाइन पढ़ाता. ओके, दैट्स अ बेटर टाइमिंग. हाँ, अगर कभी क्लास मिस भी हो गया तो उसका रिकॉर्डिंग आप देख सकते हो मैडम. ओके. तो आपके ऑटो के 12,000 रुपए मैंने बचाए.
उनकी फीस अगर जीआरई की 30,000-35,000 है तो मेरी 20,000-25,000 होगी, मुझे एग्जैक्टली नहीं मालूम है, बट डेफिनेटली कम है। मैंने उसमें आपके पैसे बचाए, मैंने आपका टाइम बचाया, और मैंने आपका एक भी लेक्चर नहीं डुबोया ना मैडम। राइट राइट, तो समझो और अच्छे से करो, आप समझे मेरी। ओके, थैंक यू फॉर द नॉलेज, क्योंकि मैं स्टक हो गई थी। एंड मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर मैं आपके साथ पूरे 2 साल या 1 साल तक टच में रहूं। तो ये 2 GRE के लेक्चर अटेंड करने के बाद आप डिसाइड करो कि आपको मेरे साथ काम करना है कि नहीं। ओके ओके सर, थैंक यू। हेलो, यस सुनील सर, माधवी जिंदल बोलिए। हेलो, हाँ मैंने अभी आपसे बात की ना मैडम। सुनील सर, हाँ जी, माधवी जिंदल, यस, can you hear me? I can hear you. I just wanted to ask one more question. My son, he's in BCom first year. So like, will it be helpful for him in post graduation? Yes, that's what I told you. Okay, okay. Now I'll fix the meeting with you and then I'll come back. Sure. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Anybody? Yeah. मैंने शायद किसी को गलती से म्यूट किया, किसको बात करनी थी क्या, जरा प्लीज बताओ मेरे को। हेलो, हाँ करुणा गायकवाड़ सर। यस करुणा सर, मैंने अभी 12 दिया है, सो इसके बाद मेरे को यूएसए जाना है, क्या करेंगे इसके लिए? उसके लिए मैं आपके डैडी के साथ बात करूंगा। अच्छा ओके, बताऊंगा कि ये साल जाने जैसा बहुत है, क्योंकि ये साल पहली सेमेस्टर ऑनलाइन होने वाली है। तो आप आपके डैड को बोलिए कि आप सुनील सर को मिलेंगे क्या, और अगर अच्छा, वो करेंगे तो आप मेरी अपॉइंटमेंट लीजिए और फिर मिलिए, मैं आपके डैड के साथ बात करूंगा। ठीक है ना? ठीक है सर। कूल, वंडरफुल बॉयज एंड गर्ल्स, इट वाज रियली वंडरफुल। बहुत कम लोग थे लेकिन बहुत अच्छा लगा। पिछले 2 संडे को 100-150 ऐसे लोग आते थे, तो इतना पर्सनली मैं बात नहीं कर सका सबके साथ, तो आज बहुत अच्छा। हेलो, हेलो सर जी, समीक्षा हियर। सर आई हैव वन मोर क्वेश्चन, आई फॉरगेट टू आस्क सर, जैसे स्प्रिंग और इसमें होता है, जैसे फॉल और स्प्रिंग, ऐसे 2 एडमिशंस होते हैं, सो विच वन इज बेटर? दोनों अच्छे, दोनों भी अच्छे। समथिंग लाइक दे डोंट हैव सब्जेक्ट्स ओपन इन दैट लाइक फील्ड समथिंग, ऐसा बिल्कुल नहीं। ओके ओके, ठीक है, फाइन, ओके ओके, दिस इज माय डाउट। यस, थैंक यू, थैंक यू। सो थैंक यू वेरी मच लेडीज एंड जेंटलमैन, आई होप इट वाज वर्थ योर इवनिंग दैट आई, यस डेफिनेटली, राइट, थैंक यू सर, थैंक यू, या बाय बाय, हैव अ वंडरफुल टाइम ऑल ऑफ यू, बाय, या थैंक यू सर, थैंक यू सो मच सर, थैंक यू, बाय बाय, थैंक यू सर। जस्ट वन मोर क्वेश्चन, sir, is it possible to get admission directly in masters in Canada, having bachelor's for 3 years, not 4? हाँ हाँ, मिल सकती है, scholarship कब मिलेगी Canada में? हाँ sir, that's what I was thinking for you. Actually, मतलब sorry sir, I'm not audible. हाँ, क्या बोलते हो? इसलिए मतलब मैं पूछ रहा था क्योंकि कनाडा में बहुत सारी जगह पर मतलब यूनिवर्सिटीज में वो लोग बोल रहे हैं कि 4 इयर्स होना चाहिए ग्रेजुएशन का। हाँ, ग्रेजुएशन का 4 ईयर कनाडा में ज्यादा लगता है, यूएस में कम लगता है। ओके, हाँ मतलब कनाडा में ज्यादा यूनिवर्सिटीज 4 इयर्स डिग्री मांगते हैं, यूएस में कम यूनिवर्सिटीज 4 इयर्स डिग्री मांगते हैं, ये फैक्ट है। ओके सर, और सर वो एंड द जीआरई एग्जाम इज फॉर स्कॉलरशिप राइट? यस, ठीक है, थैंक यू, बाय बाय।